ये देखो कितनी अच्छी जेसीबी है। देखो देखो देखो, ये देखो बढ़िया है ना। वैसे चल भी रही है। ये देखो यहाँ से मिट्टी भी उठाती है। ये रही छोटी वाली है, इससे ये बड़ी वाली है, ये छोटी वाली है। ओ नो नो नो, ये देखो शेर इसको खाएगा बेबियों को। देखो ये तो इसी की तरफ जा रहा है खाने के लिए। इनको शायद पता नहीं है। चलो इनकी मदद करते हैं। कोई मदद करो, कोई मदद करो। वो आ गया ये मदद करने के लिए। चलो इनसे आपकी गन 2 मिनट ले लूँ मैं आपकी। ये लो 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 ले लिया। चलो गोली मारते हैं। चलो गोली मार दी। चलो बचा लिया। बेबी लोग तुम यहाँ क्या कर रहे हो? तुम घर जाओ, तुम्हें पता नहीं शेर घूम रहा है यहाँ, तुम्हें खा जाएगा। जाओ तुम अपने घर। चलो इनको तुम घर छोड़ के आओ। चलो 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 चलो। ये देखो कितना अच्छा हाथी। ओहो, ये देखो इसका छोटा बच्चा हाथी का। हाथी के पास तो गन भी है। देखो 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 भाई देखो। ये हलक बस अब तक मेले में लेके नहीं गया। चलो इसको बोलते हैं, वहाँ बच्चों को बिठा लेगा, उनको लेके जाए। नो नो नो, हलक तो नीचे गिर गया। चलो चलो बिठाते हैं। चलो हलक की मदद करो, हलक की मदद करो। चलो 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 इनको बिठाते हैं। इनको बोलते हैं चलो बैठो। चलो पहले इनको बिठाते हैं। चलो ये चलो। ये तो बैठ गई, ये तो बैठ ही नहीं रही। ओ नो, गिर गई ये भी। चलो चलो बिठाते हैं इनको। पहले बिठा दिया, दूसरे को बिठाते हैं। चलो चलो चलो। ये तो गिर रही है, इसको ऐसे नहीं ऐसे बिठाते हैं, फिर सही बैठेगी हलक के साथ। बैठ जा बैठ जा बैठ जा, यहाँ बैठो। बैठ गई, ये भी बैठ गई। इसको भी बिठाते हैं यहाँ। ओ नो नो, सब गिर गए, सब गिर गए भाई। इसके लिए तो हमें बस में ट्रैक्टर लाना पड़ेगा। नहीं बस में चलेंगी ये सब। चलो बैठ गए भाई, बैठ गए बैठ गए बैठ गए। बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ। इसको सही से बिठाते। चलो चलो बस लेके चलते हैं। यो नो, गिर गई ये, फिर गिर रही है। हलक को बोलते जाओ तुम ट्रैक्टर लेके आओ। हलक जाओ तुम ट्रैक्टर लेके आओ। हलक को बोल रहे हैं बस घर लेके जाओ, तुम ट्रैक्टर लेके आओ। चलो हलक को लेके जाते हैं, बस घर लेके जाते हैं। चलो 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 चलो। ये रहा ट्रैक्टर। चलो चलो आ गया ट्रैक्टर, आ गया। हलक ट्रैक्टर लेके आ गया। चलो बेबियो हम चलते हैं, मेला देखने चलेंगे। चलो इसके अंदर चलो तुम सब। हाँ इसके अंदर खड़े हो। आ रहे हैं सब के सब। आ जाओ आ जाओ। ये भी है, इसको भी बिठाते हैं। इसकी 2 बहनें रह गई, वो कहाँ है? एक ये रही, एक और कहाँ गई? एक ये रही। चलो इनको बिठाते हैं। ये तो फिर नीचे गिर रही है इसको। चलो ये हलक चला रहा है ट्रैक्टर को। चलो इसको हलक को बोलते हैं धीरे से चलाओ। चलाओ भी हलक, चला रहा है। चलो चलो, ये फिर गिर गया। ओ नो नो नो, ये फिर गिर गया। चलो अभी चलते हैं। ये देखो कितना अच्छा ट्रैक्टर है, ये पुराने ज़माने का है। इसको भी चला के देखते हैं। ओ नो, ये देखो कितने कैसे औरत, देखो देखो देखो। ओ नो नो नो, ये तो बहुत गंदा है। इसको बोलो तुम चलो वापस चलो अपने घर। चलो। ओ नो, इस गाड़ी को गया। इसकी चलो मदद करते हैं। चलो भी मदद करते हैं। चलो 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 इसकी मदद करते हैं। छोड़ यार, चलो आगे चलते हैं। चलो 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 चलो। ये रही बेबी लोग। देखो कितना अच्छा पेड़। ओ नो, यहाँ तो ट्रेन भी है। चलो ट्रेन चला के देखते हैं। ट्रेन रुको रुको रुको, आगे हवाई जहाज है। ट्रेन रुको रुको रुको, आगे हवाई जहाज है। ये तो इसको साथ ही लेके जा रही है। रुको रुको रुको। चलो एरोप्लेन को चलाते हैं। चलो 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 चलो, एरोप्लेन को यहाँ छोड़ते हैं। अभी ट्रेन चलाते हैं। तो ट्रेन को बोलें तुम जाओ अपने घर, अभी रास्ता साफ है। जाओ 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 जाओ। ये देखो जाओ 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 जाओ। ओ नो, ये जाओ जाओ जाओ। चलो आगे चलते हैं। चलो चलो भी चलो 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 चलो।
ये देखो ये कितना अच्छा ट्रैक्टर है। एक ये भी है। चलो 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 चलो। ये क्या है? नो ये तो खेलने की चीज़ है। ओह ये देखो बेबी, दो बेबी, देखो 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 ये तो दूध पी रहे। कितने अच्छे बेबी है मेले में। देखो देखो देखो, एक ये रहा, एक ये रहा, बहुत अच्छे हैं। ओह यहाँ तो सेल भी लगी है। देखो शॉप है। ओहो यहाँ तो सेल भी लगी है। चलो ये देखते हैं कितने कितने की गाड़ियाँ दे रहे हैं। हम अपनी बीवियों को गाड़ियाँ दिलाते हैं। चलो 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 देखते हैं, पूछते हैं भैया कितने की गाड़ी है। एक 5 रुपए की है। चलो ये तो बोल रहे पैसे दो ले जाओ। वो पैसे तो हम घर ही भूल आए। चलो पहले पैसे लेके आते हैं। चलो पैसे, हमें गाड़ियाँ चाहिए। चलो पैसे रख दिए शॉप में। चलते हैं गाड़ी लेने। ये रही गाड़ी, ये गाड़ी ये रही। इसको छोड़ते हैं यहाँ। दूसरी गाड़ी को ये रही। तीसरी गाड़ी ये रही। ओ नो ये तो इतनी गाड़ी जाएगी भी नहीं। चौथी गाड़ी ये रही। चलो भाई चलो, ये रही। चलो चलो चलो। ये कितना अच्छा हेलीकॉप्टर है। इसको भी चला के देखते। चलो ये तो चल भी नहीं रहा, पता नहीं क्या हो गया इसको। चला के देखते हैं कैसे चल। ओ नो ये देखो कौन से कितना उड़ रहा है। देखो देखो देखो, इसको यहीं छोड़ देते हैं। चलो आगे चलते हैं। ये देखो कितने जानवर। ये कौन सा जानवर है? ये तो डायनासोर है। ये तो खा जाएगा, बहुत भयंकर डायनासोर है। ये भी डायनासोर का ही है। ये डायनासोर का भाई है। ये डायनासोर का दूसरा भाई है। ये डायनासोर देखो कितना मरीज है। देखो देखो देखो। नो यहाँ तो रेलगाड़ी भी है। देखो कितनी सस्ती है। ये देखो नो, इसका तो डब्बा पीछे रह गया। चलो इसको जोड़ते हैं। वो ये तो चल भी नहीं रही। यहाँ चल गई चल गई चल गई। बढ़िया है ये भी। ओ नो फिर रह गया। चलो चलो इसको यहीं छोड़ते हैं। चलो हम अपनी एक एक गाड़ी करके नीचे उतारते हैं। ये रही गाड़ी, एक ये रही गाड़ी, एक ये रही गाड़ी, एक ये रही गाड़ी। 3 गाड़ी 4 गाड़ी हो गई हमारी। चलो पहले बेबी को यहाँ उतारते हैं। इसको ये गाड़ी दे देते हैं। ये इस गाड़ी पे रहेगी। इसको इसकी कलर की गाड़ी देते हैं। चलो ये इस पे रहेगी। इसको ये गाड़ी दे देते हैं। इसको बोलते ओ नो ये तो इस गाड़ी को लिए बोल रही। चलो इसको ये गाड़ी दे देते हैं। चलो बच्चों इसको ये गाड़ी देते हैं। चलो दूसरे को ये गाड़ी देते हैं। तो ये भी बोल रही मेरे को गाड़ी चाहिए। चलो तुम ये रखो। इतनी गाड़ियाँ मिल गई। ये देखो कितनी बढ़िया बढ़िया गाड़ियाँ दी हमने इनको। ये देखो ये एक रह गई। इसको बोलते तुम ट्रैक्टर लेके चले जाओ। चलो चलो चलो।